के भी गले में बलगम जमी हुई है, सूखी खांसी और खांसी रुकने का नाम ही नहीं ले रही और गला भी आपका पक चुका है, तो आपने क्या करना, आपने एक गिलास लेना है, उसमें आपने कुछ गुड़ को मिलाना है और अच्छी तरह से आपने उसको मिक्स करना है। उसके बाद उसमें आपने 1 चम्मच हरी इलायची डालनी है, 1 चम्मच आपने काली मिर्च, 1 चम्मच आपने उसमें अजवाइन डालनी है और 1 चम्मच आपने उसमें काला नमक डालना है। उसके बाद आपने 2-4 मिनट तक उसको अच्छे तरीके से पकाना है, जब तक पानी आधा न रह जाए। उसके बाद आपने उसको उतार लेना है और आधा चम्मच आपने सुबह शाम लेना है और एक ही दिन में आप देखोगे कि आपकी सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर छोटा बच्चा है तो आप उसको आधे से आधा चम्मच इसी तरह से वीडियो कर देखने के लीजिए लिए और मुझे रोज फॉलो सुबह करें और शाम वीडियो को आधा लाइक चम्मच करें।